जो दिखा रहा हूँ। देखो सीने में घी और क्या है में देसी घी नमक सेंधा नमक, देसी घी सेंधा नमक खांसी के लिए बहुत फायदेमंद करता है। मुन्ना के लगा रहे मुन्ना सीने में और कान में। अम्मा जी लगा रहे अम्मा जी। बहुत खांसी आती है इस बच्चे को रात में ना। चटिया ना जो भला चटिया ना ठीक है चाटो ना जल ना मारो लगा नहीं नहीं देखो मैं चोट लगती थी।